गाइस, वेलकम टू माय मिनी व्लॉग। भाई आज के इस व्लॉग में हम जो बना रहे हैं हमारी चिड़िया के लिए फाउंटेन। आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों हम बना रहे हैं फाउंटेन हमारे बर्ड्स के लिए। मिनी फाउंटेन आप इसको कह सकते हैं। हमारी बर्ड्स इसमें नहाएंगी, बहुत अच्छी लगने वाली है और इसमें मेहनत भी बहुत लगी। हमने सीमेंट लगाई है, अब इसको डेकोरेट भी करेंगे और इसका फाइनल रिजल्ट आप देख सकते हैं हमारी फुल वीडियो में।